हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कामिया पंजाबी ने रूबीना दिलाई की खुले आम लगा दी है वाट। जी हाँ, कविता कौशिक के फुल सपोर्ट में आ गई हैं कामिया पंजाबी। बिग बॉस 14 का सफ़र अब धीरे धीरे मज़ेदार बनता हुआ दिख रहा है। इस टीवी रियलिटी शो में बीते दिन ही FIR की चंद्रमुखी चौटाला यानी कि कविता कौशिक ने धाकड़ एंट्री मारी है। मज़ेदार बात यह है कि उन्हें घर में एंट्री करते ही सीजन का दूसरा कैप्टन बना दिया गया है, जिसके बाद से घर के बाकी सदस्यों के चेहरों की हवाइयाँ उड़ गई हैं। इतना ही नहीं, इस गेम शो में ये इशारा भी दे दिया गया है कि वो घर में एंट्री के साथ साथ काफ़ी फुल फॉर्म में नज़र आ रही हैं। इसी बीच टीवी एक्ट्रेस और एक्स बिग बॉस कंटेस्टेंट कामिया पंजाबी बेहद ही खुशियां मना रही हैं। जी हाँ, वो बिग बॉस में कविता कौशिक की एंट्री से बेहद खुश हैं। बीते दिन का एपिसोड देखकर कविता कौशिक के सपोर्ट में उतर आई हैं कामिया पंजाबी। कामिया पंजाबी ने रूबीना दिलाई के रवैये पर सवाल उठा दिया है। इतना ही नहीं, रूबीना दिलाई के बारे में उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि वो रूबीना को पसंद करती हैं, लेकिन कविता कौशिक को रेड जोन में भेजने के लिए जो कारण दिया गया है वो उन्हें समझ से बाहर लग रहा है। इतना ही नहीं, कामिया पंजाबी ने उस बात पर भी मजे लिए हैं जब कविता कौशिक को कैप्टन बनाते वक्त खुद सलमान खान ने उन्हें बता दिया था कि उन्हें सिर्फ एक ही वोट मिला है और वो रूबीना दिलाइक ने किया था। कामिया पंजाबी ने ट्वीट कर लिखा है कि असली खेल तो बिग बॉस में खेला और कविता कौशिक को बता दिया कि उन्हें सिर्फ रूबीना दिलाइक ही नहीं बल्कि रेड जोन में भेजने के लिए वोट किया गया है। कामिया पंजाबी के ट्वीट हम आपको दिखाते हैं। कामिया पंजाबी शुरुआत से ही कविता कौशिक के सपोर्ट करते हुए नजर आ रही हैं। कामिया पंजाबी ने इससे पहले भी लिखा था कि उनकी एंट्री धुआंधार होने वाली है। कामिया पंजाबी के ट्वीट से पता लगता है कि वो एक तरफा सपोर्ट कर रही हैं। बीते दिन ही वीकेंड के वार पर सलमान खान ने कविता कौशिक, नैना सिंह और शार्दुल पंडित की घर में एंट्री करवा दी है, जिसके बाद से इस गेम को देखने के लिए फैंस और एक्साइटेड हो गए हैं। वेल, आप कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड डू नॉट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन।